अभी आपको बता रहा हूँ ट्रीटमेंट से पहले आपको क्या फील था और ट्रीटमेंट के बाद क्या है, ठीक है। हाँ, तो अभी क्या है इनका पूरा जो थोराइसिस है, क्या बता देंगे, क्या बता देंगे, इनका जो थोराइसिस है, थोराइसिस का पूरा अलाइनमेंट डिस्टर्ब्ड है, ठीक है। और साथ में जो इनका जो पूरा ही साइड का जो मसल्स होता है थोराइसिस के अंदर, ट्रेपेजियस मसल्स जो है, लोअर मसल्स जो है, वो सारा स्टिफ हुआ पड़ा है, ठीक है। तो पहले आपको अलाइनमेंट लेंगे, एकदम इजी करेंगे बॉडी, इजी ऑन, ओके, इजी। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड, इजी इजी, वेरी गुड। आगे ये पूरा पोर्शन जो है लूज छोड़ेंगे, ठीक है। ये पोर्शन लूज छोड़ना है अपने, इजी, वेरी गुड, वेरी गुड। मेरी तरफ करोड़ पाएंगे, मेरी तरफ आएंगे, थोड़ा सा ज़्यादा आएंगे, और आ जाएंगे कैसा, वेरी गुड। वीडियो में लत मोड़ नहीं, रुक जाइए, हाथ ऐसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे, यहाँ पकड़ लेंगे, यहाँ पर लूज लूज करेंगे, हाँ लूज करेंगे, टाइट नहीं करना, बॉडी लूज करेंगे एकदम। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, टाइट नहीं करेंगे वरना इंजरी हो जाएगी। इस साइड आएंगे, पूरा बॉडी स्टिफ हो गया है, इस साइड आएंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, थोड़ा सा आएंगे, और थोड़ा सा आएंगे, वेरी गुड। हाथ देंगे, लूज लूज, छोड़िए छोड़िए, इजी, सिर्फ लेटेंगे, इजी, लूज करेंगे, बैठिएगा, पहले चुप कर लीजिए, लूज करेंगे, लूज, लूज लूज, ओके, खड़े हो जाइए, संतार शर्मा ने वहाँ पर करती है। पीछे आइएगा, पीछे आइएगा, कोई स्टूल है आपके, स्टूल है कोई बैठे हैं, हाथ रखेंगे, हाथ रखेंगे, दोनों हाथ रखेंगे, उंगली के उंगली लगाएंगे, मेरे पीछे हल्का सा पीछे, हाँ स्टिप नहीं करो, लूज करो, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, चलिए चल के देखिए और बताएंगे मुझे कैसे लगता है। हल्का तो है, मतलब क्या लग रहा है पहले, ट्रीटमेंट से पहले क्या लग रहा है, ट्रीटमेंट के बाद क्या लग रहा है? पहले ये पीठ का हिस्सा जो है ना पीछे से थोड़ा जकड़न जैसा लग रहा था, भारीपन लग रहा था, अब वो हल्का। उससे पहले आपने मुझे दूसरी चीज़ बताई थी, आपका ये थोराइसिस रीजन जो था, ये वाला जो पोर्शन था आपका, ये वाला पोर्शन, इसमें बताएंगे कैसे? हाँ, ये पूरा स्टिफ था आपका, पूरे का पूरा हल्का ही है। हाँ पूरा इजी हो गया। हाँ, चला के देखेंगे, मूवमेंट करके देखेंगे, झुक के देखिएगा, कहीं स्टिफनेस है, पूरा इजी लग रहा है।